सबसे पहले साउंड इफेक्ट सुनो। तो फ्रेंड एक दो कमेंट आए थे मेरे पास कि भैया नो साउंड इफेक्ट कहाँ से लें। तो फ्रेंड सब लोग आज फनी वीडियो और कॉमेडी वीडियो बनाते हैं, तो उनके लिए फ्रेंड साउंड इफेक्ट चाहिए। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में आपको साउंड इफेक्ट बताने वाला हूँ। फ्रेंड देखिए, मैंने अपने गूगल पर क्लिक करा। देखिए फ्रेंड, मैंने यहाँ पर गूगल पर क्लिक करा, सर्च वाले आइकन पे मैंने क्लिक कर लिया। यहाँ पर मैंने सर्च करा माई इंस्टेंट। देखिए फ्रेंड, यहाँ पर मैंने सर्च कर लिया माई इंस्टेंट साउंड। देखिए अब यहाँ मेरा कुछ इस प्रकार का फ्रेंड ओपन होगा माई इंस्टेंट की। फ्रेंड देखिए यहाँ वेबसाइट आ गई है। देखिए फ्रेंड ये रही माई इंस्टेंट्स, इस पर मैंने क्लिक करा। फ्रेंड देखिए अब यहाँ पे मैं वेबसाइट ओपन करूँगा। फ्रेंड देखिए यहाँ पर कुछ इस प्रकार के फ्रेंड यहाँ बहुत सारे वो आ जाएंगे आपके माई इंस्टेंट वाली जो साउंड है नो इफेक्ट के। देखिए फ्रेंड ये रही फा है, वाइन बूम है, फा और डिग साउंड है। तो फ्रेंड देखिए काफ़ी सारे यहाँ पर ये साउंड इफेक्ट आ चुके हैं। फ्रेंड देखिए मैंने फा वाले जो साउंड है, देखिए फ्रेंड इस पर मैं क्लिक करूँगा। देखिए इस पर मैंने क्लिक करा, थोड़ा इस प्रकार का फ्रेंड देखिए साइड खुली है मेरी। यहाँ पर आकर डाउनलोड MP3। फ्रेंड देखिए डाउनलोड MP3 पर मैंने क्लिक कर लिया। देखिए फ्रेंड इस पर मैंने क्लिक करूँगा डाउनलोड MP3 पर। देखिए फ्रेंड इस पर मैंने क्लिक कर लिया। देखिए इस डाउनलोड अगेन पर मैंने क्लिक कर लिया। फ्रेंड देखिए अभी मैं ये डाउनलोड जो फा वाली जो मैंने साउंड इफेक्ट डाउनलोड करा था, अब यहाँ पर मेरे डाउनलोड हो जाएगा। देखिए फ्रेंड अब मेरा यहाँ डाउनलोड हो चुका है। फ्रेंड मैं अपने माई फाइल पर मैंने क्लिक किया। देखिए फ्रेंड माई फाइल मैंने सर्च करा माई फाइल, इस पर मैंने क्लिक करा। क्लिक करने के बाद में फ्रेंड देखिए अब मैंने ऑडियो फाइल पर मैंने क्लिक कर लिया। यहाँ पर देखिए फ्रेंड जो मैंने डाउनलोड करी थी फा वाली फाइल वो मेरे यहाँ पर आ चुकी है। देखिए फ्रेंड फा वाली फाइल देखिए यहाँ पर मेरी फाइल जो मैंने डाउनलोड करी वो मेरी आ चुकी है। फ्रेंड अब मैं देखिए फ्रेंड किसी वीडियो में अपनी जो मैंने फाइल डाउनलोड करी थी वो मैं किसी वीडियो में लगाऊंगा। देखिए फ्रेंड मैंने वीएन अपना ओपन ऐप कर लिया। वीएन ओपन ऐप कर लिया। ठीक है फ्रेंड देखिए वीएन पर मैंने क्लिक करा, न्यू प्रोजेक्ट पर मैंने क्लिक कर लिया, गॉट इट पर मैंने फ्रेंड क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद में फ्रेंड देखिए यहाँ पर अब मैं कोई वीडियो देखूंगा। देखिए फ्रेंड यहाँ पर मैं कोई अपनी वीडियो देखता हूँ जिसमें मैं अपने साउंड इफेक्ट लगाऊंगा। देखिए फ्रेंड यहाँ पर मैंने कोई अपनी वीडियो सर्च करी। देखिए फ्रेंड यहाँ पर मैंने कर ली, नेक्स्ट कर लिया। देखिए फ्रेंड अब यहाँ पर मैं म्यूजिक वाला ऑप्शन आ रहा है ना फ्रेंड, देखिए यहाँ पर जो म्यूजिक वाला ऑप्शन आ रहा है इस पर मैंने क्लिक करा। देखिए माई म्यूजिक, इस पर क्लिक करने के बाद में फ्रेंड देखिए यहाँ पर जो फेवरेट के बराबर में जो ऑप्शन है योर वाला, इस पर मैंने क्लिक करा। फ्रेंड देखिए इस पर क्लिक करने के बाद में देखिए मेरी जो फा वाली जो साउंड है, देखिए फ्रेंड ये रही जो दो तीन मैंने साउंड डिलीट करेंगे फ्री वो करी थी। फ्रेंड देखिए ये भी डाउनलोड हो चुकी है। डाउनलोड करने के बाद में फ्रेंड देखिए यहाँ पर ही मैंने लगा लिया साउंड इफेक्ट। देखिए फा वाली जो मैंने जो डाउनलोड करी थी वो मैंने यहाँ पर लगा लिया। फ्रेंड देखिए एक्सपोर्ट कर ली मैंने। फ्रेंड देखिए तो फ्रेंड उम्मीद करता हूँ मेरी वीडियो आपको पसंद आई होगी। मेरी वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक कर देना प्लीज़। चैनल पर फर्स्ट सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर लेना। फ्रेंड मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।